Welcome back, champions. So children, today we will continue with the same chapter, that is goodwill, nature and valuation. So goodwill, children, as you all know, is an intangible asset which cannot be seen or touched. But goodwill helps the business to earn profit. I repeat, goodwill helps the business to earn profit, right? Let's take one example to understand the concept of goodwill. One more example today we will take example of fast food companies, like for example McDonald's, right? McDonald's, I'm drawing a rough graph. Suppose for example this is McDonald's. McDonald is earning 10 lakh rupees, right? Then next is let's say Burger King is earning 8 lakh rupees profit. Then the third one is, let's say KFC, right? KFC is earning 6 lakh rupees. And there is one more player who is new in the market. Let's say, for example, we'll name the new player Maxi. Maxi is earning 1 lakh rupees. Now my question is, why Maxi is earning 1 lakh rupees as compared to McDonald's, Burger King and KFC? What is the reason why McDonald's is earning 10 lakh rupees from the same business, from the same industry, food industry? Burger King is earning 8 lakh rupees, KFC is earning 6 lakh rupees, and Maxi, the new player in the market, is earning only 1 lakh rupees. What is the reason? Obviously, the reason is that Maxi is new in the market, right? And whereas McDonald's, Burger King and KFC, they are earning because of the reputation, because of the name they have earned from the market, right? So we can say that 1 lakh rupees for a new player in the same industry is normal profit. This is normal profit, right? This is normal profit. So we can say that 10 lakh rupees, if McDonald's is earning, so if I say 1 lakh is normal, that means 9 lakh rupees is the profit which McDonald's is earning above normal profit. Normal profit is 1 lakh rupees, which this new player is earning from the market without any name, without any reputation, right? But McDonald's is earning 10 lakh, so if we minus normal profit, that is 1 lakh rupees, that will be the profit above the normal profit, which is known as super profit. Super profit is profit earned above the normal profit. I repeat, super profit is profit earned above the normal profit. Now in case of Burger King, if we say 1 lakh is normal, that means 7 lakh rupees is super profit. In case of KFC, if we say 1 lakh is normal, that means 5 lakh is super profit for KFC. And they are earning super profit just because they are old players in the market. They have earned their name, their reputation in the market. Sabko pata hai, McDonald's kya hai, KFC kya hai, Burger King kya hai. Even if I tell you that go and try Cavendish milkshake or any shake from the original Cavendish, which is in North Place. Why I am saying? Because it is famous. Cavendish is very famous. The old original Cavendish is very famous in North Place. ठीक है, अगर मैं बोलूँ गो एंड ट्राई BTW टिक्की वाला, अगेन ही इज वेरी फेमस, एवरीबडी इज अवेयर हु इज BTW टिक्की वाला और हु इज Cavendish, बिकॉज दे हैव अर्न देयर नेम मे बी बिकॉज ऑफ द सर्विसेज दे आर रेंडरिंग टू द कस्टमर्स, और मे बी बिकॉज ऑफ द क्वालिटी प्रोडक्ट दे आर गिविंग टू द कस्टमर्स, और मे बी बिकॉज ऑफ द माउथ पब्लिसिटी, वी कैन से दैट, राइट? सो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ गुडविल. बट वॉट यू हैव टू कीप इन माइंड दैट profit earned above normal profit is super profit. Super profit is the mother of all the methods, right? जो main आपका जो method है, that is super profit. अगर ये समझ में आ गया, other methods like capitalization or average profit method,
सब लोग जो हैं सब इसी से आपके निकलेंगे, जो भी फॉर्मूलाज निकलेंगे वो यहीं से निकलेंगे आपके. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड क्लियरली व्हाट इज सुपर प्रॉफिट, हाउ वी आर गोइंग टू कैलकुलेट सुपर प्रॉफिट एंड हाउ व्हाट आर द फॉर्मूलाज वी विल हैव इन सुपर प्रॉफिट, राइट. सो चिल्ड्रन टुडेज टॉपिक इज सुपर प्रॉफिट मेथड. सुपर प्रॉफिट मेथड. नाउ सुपर प्रॉफिट एज यू ऑल नो इज द प्रॉफिट अर्न्ड ओवर नॉर्मल प्रॉफिट. सुपर प्रॉफिट इज प्रॉफिट अर्न्ड, प्रॉफिट अर्न्ड अबव नॉर्मल प्रॉफिट इज सुपर प्रॉफिट. नाउ गुडविल व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कैलकुलेटिंग गुडविल इन केस ऑफ सुपर प्रॉफिट मेथड. गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट जो हमने सुपर प्रॉफिट जो हमारा होगा इनटू नंबर ऑफ इयर्स परचेज. हम उसको कितने इयर्स तक इंजॉय करेंगे, राइट. गुडविल जो होगी हम उसको कितने इयर्स तक इंजॉय करेंगे, मे बी 3 इयर्स 4 इयर्स जो हम एक्स्ट्रा जो हमारी जो रेपुटेशन या जो हमारा नेम है मार्केट में उससे जो हमने अर्न किया है उसको हम कब तक इंजॉय करेंगे और उसको इंजॉय करने के लिए हमें उसको मेंटेन भी करना पड़ता है, राइट. अगर आप बोलो कि गुडविल मैंने ऑलरेडी एक वेल एस्टैब्लिश बिजनेस जो है वो परचेज कर लिया है, राइट, मे बी यू आर गोइंग टू अर्न फ्रॉम दैट गुडविल फॉर 3 इयर्स मे बी 4 इयर्स मे बी 5 इयर्स बट आफ्टर दैट यू हैव टू मेंटेन दैट गुडविल, राइट. सो सुपर प्रॉफिट गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट इनटू नंबर ऑफ इयर्स परचेज. नाउ व्हाट इज सुपर प्रॉफिट. सुपर प्रॉफिट इज एवरेज प्रॉफिट जो हम लोग अर्न कर रहे हैं, राइट. अगर अच्छा फॉर एग्जांपल एवरेज प्रॉफिट भी हम लोगों ने ऑलरेडी वैसे क्वेश्चंस कर लिए हैं बट अगेन एक थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं. व्हाट इज एवरेज प्रॉफिट. फॉर एग्जांपल आई एम सेइंग दैट अगर मुझसे कोई पूछता है आई एम रनिंग अ बिजनेस फ्रॉम लास्ट 10 इयर्स और मुझसे कोई पूछतेगा कि आप कितना प्रॉफिट कितना कमा लेते हो तो मैं क्या बोलूँगी कि मैं जो है इस ईयर 2000 फॉर एग्जांपल 2019 में मेरी जो है इनकम जो है 17, 18 and 19. चलो मैं 3 साल का मैं बताती हूँ, ठीक है. मैं क्या बोलूँगी मे बी मैंने इन 2017 आई हैव अर्न 1 lakh rupees 2018 1 lakh 50,000 एंड 2019 2 lakh rupees, राइट. मैं ऐसे जो है अपना मैंने प्रॉफिट बता दिया बट ये जो प्रॉफिट है इज इट फिक्स्ड एवरी ईयर. मैं बोल सकती हूँ कि नहीं एवरी ईयर आई एम गोइंग टू अर्न 1 lakh और एवरी ईयर आई एम गोइंग अर्न 2 lakh rupees. नो, हर ईयर प्रॉफिट जो है वो वेरी करेगा. तो जब हमसे कोई पूछता है कि आप कितना इस बिजनेस में आपने जो बिजनेस अच्छा आपका बिजनेस कैसा चल रहा है अच्छा चल रहा है आप कितना प्रॉफिट कमा लेते हो तो आप एक एवरेज फिगर जो है उसको निकाल के बताते हो, राइट. अगर मुझे यहाँ पे एवरेज अगर मुझे बताना हो तो कितना होगा 4 lakh 50 मेरा टोटल प्रॉफिट आ गया डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ इयर्स दिस कम्स टू 15,000 रुपीस. सो ऑन एन एवरेज मैं बोलूंगी मैं 15,000 जो है सॉरी 1 lakh 50,000 जो है मैं मेरा ऑन एन एवरेज मेरा इतना प्रॉफिट है, राइट. तो आप जब भी कोई आपसे प्रॉफिट पूछेगा कि आप कितना अर्न करते हो तो आप ये बोल सकते हो कि मैं 1 lakh to 2 lakh के बीच में आई एम अर्निंग बिटवीन 1 to 2 lakh rupees क्योंकि एग्जैक्ट तो आप नहीं बता सकते हो ना कि आपको आगे कितने होने वाला है प्रॉफिट, राइट. तो आपका जो पास्ट है पास्ट ईयर्स के बेसिस पे आप कैलकुलेट करते हो एवरेज प्रॉफिट दैट इज योर एक्चुअल प्रॉफिट. दिस इज एवरेज प्रॉफिट, राइट. एवरेज प्रॉफिट इसको एक्चुअल प्रॉफिट भी हम बोल सकते हैं. सो सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. नाउ व्हाट इज नॉर्मल प्रॉफिट. सी एवरेज प्रॉफिट का कोई फिक्स रेट नहीं है. नॉर्मल प्रॉफिट इज फॉर एग्जांपल अभी हम लोगों ने फास्ट फूड जो है उसका एग्जांपल हमने लिया था. सो फास्ट फूड इंडस्ट्री में वी कैन से दैट ऑन एन एवरेज 10% और 12% जो है रिटर्न आपको मिल जाएगा. मे बी फॉर एग्जांपल फार्मास्यूटिकल्स और लेदर इंडस्ट्री और टेक्सटाइल इंडस्ट्री
हर इंडस्ट्री का एक जो है परसेंटेज होता है कि अगर आप वहां पे उतना पैसा लगा रहे हो तो इन रिटर्न जो है आपको इतना प्रॉफिट मिल जाएगा, दैट इज कॉल्ड नॉर्मल प्रॉफिट, राइट? नॉर्मल प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. सो सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. नाउ एवरेज प्रॉफिट यू कैन राइट डाउन द फॉर्मूलास. एवरेज प्रॉफिट इज इक्वल टू टोटल प्रॉफिट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ इयर्स. आप टोटल करोगे प्रॉफिट का, राइट? उसके बाद आपने क्या किया, आपने नंबर ऑफ इयर्स 1, 2, 3 उससे उसको डिवाइड कर दिया, आपका एवरेज प्रॉफिट यू विल गेट. देन कम्स नॉर्मल प्रॉफिट इज इक्वल टू कैपिटल. आपने उस बिजनेस में जो है कितना पैसा लगाया, कितना कैपिटल इन्वेस्ट किया, कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू, मैंने क्या बोला, हर इंडस्ट्री का अपना एक रेट होता है, दैट मे बी 10% 12% होगा, उसके अकॉर्डिंग आपको रिटर्न मिल जाएगा. तो 10% इफ आई से 10% सॉरी यहाँ पे 10 लिखना, फॉर्मूला में आप लिखोगे रेट अपॉन 100. सो आपको नॉर्मल प्रॉफिट पता चल जाएगा. नाउ कम्स सपोज इन केस कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज गिवन इन द क्वेश्चन, वेल एंड गुड. इफ इट इज नॉट गिवन देन यू नो हाउ टू कैलकुलेट, ऑलरेडी 11th में हमने सीख लिया है. सो कैपिटल एम्प्लॉयड इज इक्वल टू टोटल एसेट्स माइनस आउटसाइड लाइबिलिटीज और टोटल कैपिटल, जितने भी पार्टनर्स होंगे उनका कैपिटल आप टोटल करो. सो टोटल कैपिटल प्लस रिजर्व एंड सरप्लस, जो आपकी बैलेंस शीट अगर आपको याद हो तो रिजर्व एंड सरप्लस, राइट? तो आपको यहां से भी कैपिटल पता चल जाएगा. सो अगेन मैं एक बार रिपीट कर रही हूँ, दिस इज सुपर प्रॉफिट मेथड. नाउ सुपर प्रॉफिट मीन्स प्रॉफिट अर्न अबव नॉर्मल प्रॉफिट. नॉर्मल प्रॉफिट क्या होता है, जो उस इंडस्ट्री जहाँ पे हम काम कर रहे हैं, जिस काइंड ऑफ इंडस्ट्री में वी आर वर्किंग, बिजनेस कर रहे हैं, वहाँ पे हर इंडस्ट्री का अपना एक रेट होता है कि इतना आपको रिटर्न जो है वापस मिल जाएगा अगर आप इतना कैपिटल लगा रहे हो, दैट इज नॉर्मल प्रॉफिट, राइट? एवरेज प्रॉफिट इज कि माय बिजनेस, मेरा जो बिजनेस है वो कितना अर्न कर रहा है, ऑन एन एवरेज वो कितना अर्न कर रहा है. आप एवरी ईयर किसी को नहीं बताओगे कि हाँ मैंने 17 में इतना अर्न किया था, 18 में इतना किया था, 19 में इतना किया था और 20 में मैं इतना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, राइट? आप वैसे किसी को नहीं बताते हो. तो आप ये बोल सकते हो कि हाँ मैं 1 लाख से 2 लाख के ब्रैकेट के बीच में मैं जो है अर्न करता हूँ, या मैं 10 लाख से 15 लाख के ब्रैकेट में अर्न करता हूँ. सो एक एवरेज आपको निकाल के जो है आप निकाल लेते हो, दैट इज योर एक्चुअल प्रॉफिट, राइट? अब एक्चुअल प्रॉफिट आपका कितना हुआ और नॉर्मल प्रॉफिट कितना है, इनके जो बीच में डिफरेंस आया, दैट इज सुपर प्रॉफिट, राइट? नॉर्मल प्रॉफिट है इतना 1 लाख रुपीज, योर बिजनेस इज अर्निंग 1,50,000, 50,000 इज योर सुपर प्रॉफिट, राइट? आई होप दिस फॉर्मूलाज आर क्लियर. सबका क्या मतलब है, कैसे हमने निकाला, कैपिटल इज गिवन इन द क्वेश्चन, तो ठीक है नहीं होगा तो यू नो द फॉर्मूला हाउ टू कैलकुलेट कैपिटल. नाउ वी विल स्टार्ट विद प्रैक्टिकल क्वेश्चंस. क्वेश्चन नंबर 18, पेज नंबर 3.32. गुप्ता एंड बोस हैड अ फर्म इन विच दे हैड इन्वेस्टेड ₹50,000. गुप्ता एंड बोस हैड अ फर्म इन विच दे हैड इन्वेस्टेड 50,000 मीन्स 50,000 इज कैपिटल. ऑन एन एवरेज द प्रॉफिट्स वर 16,000. सो प्रॉफिट इज गिवन एज 16,000. सो एवरेज प्रॉफिट is given in the question as 16,000. Capital is given as 50,000 rupees. The normal rate of return in the industry is 15%. Normal rate of return is 15%. Goodwill is to be valued at 4 years purchase of profit in excess of the profit, right? So let's calculate the goodwill. Average profit is given as 16,000. So normal profit, capital
कैपिटल इन्वेस्टेड और कैपिटल इन्वेस्टेड इनटू रेट अपॉन 100. सो कैपिटल इन्वेस्टेड इज 50,000 रुपीज इनटू रेट. रेट इज गिवन एज 15%. 15% डिवाइडेड बाय 100. सो दिस कम्स टू 7500. Right, so normal profit is 7500, average profit is 16,000. So now formula is goodwill is equal to super profit multiply by number of years purchase. Right, now super profit is equal to super profit average profit minus normal profit, right? Average profit minus normal profit. So super profit is equal to average profit is 16,000 minus normal profit is 7500. This comes to 8500. So super profit is 8500. Super profit, right? ये आपका आ गया super profit. Now goodwill, we have to calculate the goodwill. So goodwill is equal to 8500 multiply by number of years purchase. Purchase is given as 4 years, right? 4. So this comes to 34,000. So goodwill is 34,000. एक बार फिर देख लो क्या किया है. एवरेज प्रॉफिट इज गिवन इन द क्वेश्चन. नॉर्मल प्रॉफिट हमने कैलकुलेट किया. कैसे किया? कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज गिवन इन द क्वेश्चन, दैट इज 50,000 रुपीज. 15% दिस रेट इज गिवन इन द क्वेश्चन, ये हमने लगा दिया. 7500 हमारा जो है नॉर्मल प्रॉफिट आ गया. देन गुडविल फॉर्मूला इज सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाई नंबर ऑफ ईयर्स परचेज. सुपर प्रॉफिट कैसे निकलेगा? एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. आपका नॉर्मल जो है प्रॉफिट कितना है वो हमने यहाँ पे निकाल लिया. एवरेज उस बिजनेस में कितना आप ऑन एन एवरेज अर्न कर रहे हो, राइट? सो सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू 16,000 माइनस 7500 कम्स टू 8500. ये आ गया आपका एसपी. गुडविल इज इक्वल टू फॉर्मूला इज सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाई सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाई नंबर ऑफ ईयर परचेज. 8500 इंटू 4 दिस कम्स टू 34,000. सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 18. Now, question number 21, average net profit expected in future by XYZ firm is 36,000 rupees per year. Average capital employed in the business by the firm is 2 lakh rupees. First, we will write the figures. Question number 21. So, average profit is given as 36,000 rupees. Normal capital employed is given as capital employed 2 lakh rupees, right? The normal rate of return from capital invested in this class of business is 10%. So rate is given as 10%. Right, then remuneration. Now this is important. Remuneration of the partners is estimated to be 6,000 per annum. Calculate the value of goodwill on the basis of 2 years purchase of super profit. Now first we have to adjust the salary of the partners, that is 6,000. So average profit may say we will minus 6,000. This comes to 30,000 rupees. So this is our average. जो आपका एक्सपेंस है उसको आप माइनस करोगे फ्रॉम द गिवन एवरेज प्रॉफिट, दैट इज योर एक्चुअल प्रॉफिट. अब आपने अपना रेम्यूनरेशन जो सैलरी एक्सपेंस है माइनस कर दिया, अब हमारा जो प्रॉफिट आया दैट इज एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट, राइट? नाउ वी विल कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट. सो नॉर्मल प्रॉफिट इक्वल्स टू 2 लाख रुपीज इंटू रेट इज गिवन एज 10%. 10 upon 100, this comes to 20,000 rupees. Now, super profit is equal to super
प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट, एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. तो सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट इज 30,000, राइट, माइनस नॉर्मल प्रॉफिट इज 20,000. सो दिस कम्स टू 10,000. नाउ गुडविल इज इक्वल टू गुडविल, द फॉर्मूला इज गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट. सुपर प्रॉफिट यू हैव टू राइट द फॉर्मूलाज ऑल्सो. सुपर प्रॉफिट इंटू नंबर ऑफ ईयर्स, नंबर ऑफ ईयर्स परचेज. ओके, तो सुपर प्रॉफिट इज 10,000 रुपीज एंड नंबर ऑफ ईयर्स 2, सो गुडविल इज 20,000 रुपीज. सिंपल, कुछ नहीं है करने के लिए इस क्वेश्चन में. सिर्फ हमने यहाँ पे सैलरी को एडजस्ट कर दिया, माइनस कर दिया. तो 30,000 इज अवर एवरेज और एक्चुअल प्रॉफिट. कैपिटल एम्प्लॉयड अमाउंट इज गिवन 2 लाख रुपीज, इतना इन्वेस्टमेंट करिए. रेट नॉर्मल रेट अगर आप उस बिजनेस में उस इंडस्ट्री में अगर लगाते हो तो आपका जो 10% जो नॉर्मल रेट है वो आप निकालोगे 20,000 आ गया. 20,000 नॉर्मल है, एवरेज जो है वो बिजनेस 30,000 अर्न कर रहा है. दैट मीन्स सुपर प्रॉफिट अबव द नॉर्मल प्रॉफिट 10,000 वो अर्न कर रहा है. गुडविल सुपर प्रॉफिट इंटू नंबर ऑफ ईयर परचेजेस, हमने जो फिगर्स हैं वो पुट कर दी, 20,000 हमारी गुडविल आ गई. आई होप दिस इज क्लियर. नाउ यू कैन नोट डाउन द सॉल्यूशन. नाउ चिल्ड्रन, क्वेश्चन नंबर 23. अ बिजनेस अर्न एन एवरेज प्रॉफिट ऑफ 8 लाख रुपीज, क्वेश्चन नंबर 23. सो एवरेज प्रॉफिट इज गिवन एज, एवरेज प्रॉफिट इज गिवन एज 8 लाख रुपीज, 8 लाख रुपीज ड्यूरिंग द लास्ट फ्यू ईयर्स. द नॉर्मल रेट ऑफ प्रॉफिट इज इन द सिमिलर टाइप ऑफ बिजनेस इज 10%. द टोटल वैल्यू ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज ऑफ द बिजनेस वर 22 लाख रुपीज एंड 5,60,000 रिस्पेक्टिवली. कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द गुडविल बाय सुपर प्रॉफिट मेथड इफ इट इज वैल्यूड एट 2.5 ईयर्स परचेज ऑफ सुपर प्रॉफिट. सो कैपिटल डायरेक्ट नहीं दिया हुआ, हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा. सो एवरेज प्रॉफिट इज गिवन एज 8 लाख रुपीज. कैपिटल फर्स्ट वी विल कैलकुलेट द कैपिटल इज इक्वल टू टोटल एसेट्स माइनस आउटसाइड लाइबिलिटी. दिस इज द फॉर्मूला, राइट. सो टोटल एसेट्स 22 लाख रुपीज, 22 लाख रुपीज माइनस 5,60,000, 5,60,000. सो दिस कम्स टू 16,40,000. Now the rate is given as 10%. So normal profit was to 16,40,000 multiplied by 10 divided by 100. This comes to 1,64,000, right? We have average profit now and normal profit also. Now we will calculate super profit. So super profit is equal to 8 lakh minus 1,64,000. So this comes to 6,36,000. Super profit is 6,36,000. Now we will find out the goodwill. So goodwill is equal to super profit multiplied by number of years purchases. Okay, so super profit is equal to 6,36,000 multiplied by 2.5 years. So this comes to 6,36,000 multiplied by 2.5. This comes to 15,90,000. 15,90,000. So this is our answer, right? Now you can note down this solution. Now question number
25. On 1st April 2020, an existing firm had assets of 75,000 including cash of 5,000. This including cash of 5,000 is sirf aapko confuse karne ke likha hai, otherwise assets ke andar cash already hota hai. So you have to ignore this. So assets of 75,000 including cash of 5,000. So assets is equal to 75,000. Its creditor amounted to 5,000 on that day. So creditors means outside liabilities. Creditors 5,000 rupees, right? The firm had a reserve of 10,000 while partners capital account showed a balance of 60,000. आप चाहे कैपिटल प्लस रिजर्व करो चाहे आप ऐसे कैपिटल निकाल लो, इट्स योर विश. टोटल आंसर आपका कैपिटल सेम ही आएगा दोनों में. इफ नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न इज 20% एंड गुडविल ऑफ द फर्म इज वैल्यूड एट 24,000 एट 4 years परचेज ऑफ सुपर प्रॉफिट, फाइंड एवरेज प्रॉफिट पर ईयर. नाउ इन दिस क्वेश्चन वी हैव टू फाइंड आउट द एवरेज प्रॉफिट, राइट? हमको सब कुछ दिया हुआ है. पहले हम लोग कैपिटल निकाल लेते हैं, इसको माइनस कर देते हैं. दिस इज अवर कैपिटल. सो कैपिटल जो आपका आ गया दैट इज 75,000 माइनस 5,000, दिस कम्स टू 70,000. तो ये हमारा कैपिटल आ गया. नाउ वी विल कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट. सो नॉर्मल प्रॉफिट इज इक्वल टू कैपिटल 70,000, कैपिटल इन्वेस्टेड मल्टीप्लाई बाय रेट इज 20%. 20% मीन्स 20/100, सो दिस कम्स टू 14,000 rupees. दिस इज अवर नॉर्मल प्रॉफिट. तो नॉर्मल प्रॉफिट भी आ गया. नाउ दे आर सेइंग गुडविल इज गिवन एज 24,000. वी हैव टू फाइंड आउट एवरेज प्रॉफिट. एवरेज प्रॉफिट इज नॉट गिवन इन द क्वेश्चन, तो ये हमें निकालना है. सो गुडविल का फॉर्मूला क्या होता है? गुडविल जो होता है ये कैसे आया 24,000? सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाई नंबर ऑफ ईयर्स परचेजेस, राइट? यही फॉर्मूला होता है. आपको नंबर ऑफ ईयर्स भी दिए क्वेश्चन में और गुडविल भी दे दिए. हम लोग वैल्यू जो है इसकी पुट कर देते हैं. 24,000 इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट इंटू नंबर ऑफ ईयर्स आपको दिए हैं 4. सो सुपर प्रॉफिट कितना हो गया आपका? सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू 24,000 डिवाइडेड बाई 4. सो दिस कम्स टू 6,000, राइट? अब देखो हमारे पास नॉर्मल प्रॉफिट भी आ गया, सुपर प्रॉफिट भी आ गया. एवरेज प्रॉफिट अब निकालना इजी हो जाएगा. कैसे निकलेगा? सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या है? सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. यही फॉर्मूला है. तो सुपर प्रॉफिट इज गिवन एज 6,000 rupees. एवरेज प्रॉफिट नहीं पता. माइनस नॉर्मल प्रॉफिट इज गिवन एज 14,000. इक्वेशन चेंज कर देते हैं. सो एवरेज प्रॉफिट कितना आ गया? एवरेज प्रॉफिट इज इक्वल टू 14,000 प्लस 6,000, राइट? दिस कम्स टू 20,000. ये आपका आ गया आंसर, राइट? एक बार समझ लो. आपको क्वेश्चन में कैपिटल जो है निकाली है, एसेट्स आर गिवन, क्रेडिटर्स आर गिवन. एसेट्स माइनस लाइबिलिटी, ऑब्वियसली कैपिटल आपकी वैल्यू आ गई है. देन नॉर्मल प्रॉफिट 70,000 यहाँ से आया, इंटू 20 इज गिवन इन द क्वेश्चन 20%, 20/100, दिस कम्स टू 14,000. गुडविल वैल्यू इज गिवन इन द क्वेश्चन. वी हैव टू फाइंड आउट एवरेज प्रॉफिट इन दिस क्वेश्चन. सो गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट इंटू नंबर ऑफ ईयर्स परचेज. 24,000 वैल्यू इज गिवन. सो 24,000 इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाई 4, राइट? तो सुपर प्रॉफिट निकालने के लिए हमने क्या किया? 24,000 इसको इधर ले गए, 4 से डिवाइड किया, 6,000 आपकी वैल्यू आ गई. नाउ सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है? एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. तो सुपर प्रॉफिट अगेन यहाँ पे आपका 6,000 आ गया है, इज इक्वल टू एवरेज निकालना है माइनस 14,000. इक्वेशन हमने चेंज करी, इसको इधर लेके आ गए. टोटल आपका जो है एवरेज प्रॉफिट इज 20,000. आई होप दिस इज क्लियर चिल्ड्रन. नाउ क्वेश्चन नंबर 27. सुपर प्रॉफिट मेथड व्हेन पास्ट एडजस्टमेंट्स आर मेड, राइट? जैसे हमने अभी लास्ट में किया था, अगर कुछ गलती हुई है तो उसको हम रेक्टिफाई करेंगे. तो नाउ क्वेश्चन नंबर 27. एवरेज प्रॉफिट अर्न्ड बाय अ फर्म इज 1 लाख रुपीज, व्हिच इंक्लूड्स
अंडर वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक ऑफ 40,000, राइट, आपने जो है स्टॉक को ठीक से वैल्यू नहीं किया, तो इससे हमारा प्रॉफिट इफेक्ट हुआ। सो इसको हम क्या करेंगे, जो अंडर वैल्यू का जब केस होता है तो उसको हम वापस एड बैक करते हैं, अगर ओवर वैल्यू का केस होगा तो आप उसको माइनस करोगे, राइट। सो एवरेज प्रॉफिट अर्न बाय अ फर्म इज 1 लाख, विच इंक्लूड्स अंडर वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक ऑफ 40,000 ऑन एन एवरेज बेसिस। द कैपिटल इन्वेस्टेड इन द बिजनेस इज 6,30,000 एंड द नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न इज 5%। सो कैलकुलेट गुडविल, बाकी सब कुछ सेम है, बस इसमें एक यही जो है हमको रेक्टिफाई करना था, जो अंडर वैल्यू किया स्टॉक को उसे अब हम क्या करेंगे, वापस एड बैक कर देंगे, राइट। सो लेट्स स्टार्ट दिस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27। सो एवरेज प्रॉफिट इज गिवन एज 1 लाख रुपीज, 1 लाख रुपीज विच इंक्लूड्स अंडर वैल्यूएशन। सो अंडर स्टॉक एड स्टॉक अंडर वैल्यूड, तो प्लस 40,000, तो दिस कम्स टू 1,40,000। तो ये हमारा क्या आ गया, एवरेज प्रॉफिट आ गया। नाउ नेक्स्ट इज कैपिटल इन्वेस्टेड इन द बिजनेस इज 6,30,000। सो नॉर्मल प्रॉफिट, दिस इज एवरेज प्रॉफिट, नाउ नॉर्मल प्रॉफिट इज 6,30,000, नॉर्मल रेट इज गिवन एज 5%, सो 6,30,000 इंटू 5/100, राइट। सो दिस कम्स टू 31,500, राइट। नाउ व्हाट नेक्स्ट, सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट, राइट। नाउ एवरेज प्रॉफिट इज गिवन एज 1,40,000 माइनस 31,500, दिस कम्स टू 1,40,000 माइनस 31,500, 1,85,000, दिस इज सुपर प्रॉफिट। नाउ वी विल कैलकुलेट गुडविल, सो गुडविल इज इक्वल टू नंबर ऑफ इयर्स, कितने दिए इसमें, नंबर ऑफ इयर्स आपके दिए हैं 5, राइट। सो गुडविल मल्टीप्लाई बाई 1,85,000 into 5, this comes to 5,42,500, this is our answer, right। Average profit आपको दिया हुआ है, आपने जो है जो stock under value किया था उसको वापस add back किया और average profit को ठीक किया, क्योंकि इसकी वजह से हमारा profit जो है वो गलत आ रहा था। नॉर्मल प्रॉफिट 6,30,000 आपको कैपिटल इन्वेस्टमेंट दी हुई है, 5% इज योर रिटर्न रेट, आपने इसके ऊपर इसको 5% लगाया, 31,500 आपका नॉर्मल प्रॉफिट आ गया। देन सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट, सो हमने इसको माइनस कर दिया, 1,40,000 माइनस 31,500, सो 1,85,000 इज अवर सुपर प्रॉफिट। गुडविल इज इक्वल टू सुपर प्रॉफिट इंटू नंबर ऑफ इयर्स परचेज, सो 1,85,000 इंटू 5, so 5,42,500 is our goodwill in question number 27. Now, question number 29. Ayub and Amit are partners in a firm and they admit Jaspal into partnership with effect from 1st April 2020. They agreed to value goodwill at 3 years purchase of super profit method, for which they decided to average profit of last 5 years. Now profits last 5 years का आपको is given in the question, but थोड़ा सा इसमें adjustment करना पड़ेगा। 31st March 2016 is given as 1,50,000. So we will write question number 29, average profit. So average profit is equal to 1,50,000 is given in the question, right, for the year 2016. Add 2017 का is given as 1,80,000. Then
2018 is given as 1 lakh rupees, and within bracket they have written including abnormal loss of 1 lakh rupees. Obviously जो आपका abnormal nature के जो losses होंगे या profits होंगे उसको हमें क्या करना होता है, वापस adjust करना होता है. So 1 lakh अगर हमारा abnormal loss है तो हम उसको क्या करेंगे, वापस add back करेंगे. So total profit 1 plus 1 आपका 2 lakh हो जाएगा यहाँ पे, right? So 2 lakh plus 31st March 2019 is given as 2,60,000 within bracket including abnormal gain of 40,000. So abnormal gain जो है उसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे. तो 2,60,000 माइनस 40,000, 2,00,000 आपका आ गया 20,000. So 2,20,000. Now last is 31st March 2020, 2,40,000 इसका हम टोटल कर लेते हैं. टोटल करके डिवाइडेड बाय 1, 2, 3, 4, 5 नंबर ऑफ इयर्स 5 हो गए आपके. तो इसका देख लेते हैं कितना आ रहा है. 1,50,000 प्लस 1,80,000 प्लस 2,00,000 प्लस 2,20,000 प्लस 2,40,000. दिस कम्स टू 9,90,000. 9,90,000 डिवाइडेड बाय 5, दिस कम्स टू 1,98,000. दिस इज एवरेज प्रॉफिट, राइट? अब एवरेज आ गया. अब क्या करना है, द फर्म हैज टोटल एसेट्स ऑफ 20,00,000 एंड आउटसाइड लाइबिलिटी 5,00,000. सो कैपिटल इज इक्वल टू टोटल एसेट्स माइनस लाइबिलिटी. यू विल राइट, सो 20,00,000 माइनस लाइबिलिटीज 5,00,000 रुपीज. सो 5,00,000 हमने यहाँ लाइबिलिटीज लिख दी है, इज इक्वल टू 15,00,000. ये हमारा आ गई कैपिटल. नाउ नॉर्मल प्रॉफिट, इज इक्वल टू 15,00,000 इंटू रेट कितना आपको दिया हुआ है, 10%, 10/100. दिस कम्स टू 1,50,000, राइट? ये आपका आ गया नॉर्मल प्रॉफिट. एवरेज भी आ गया और नॉर्मल भी आ गया. तो सुपर प्रॉफिट, इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट, माइनस नॉर्मल प्रॉफिट, सो 1,98,000, 1,98,000 माइनस 1,50,000, राइट? 1,50,000 हमने इसके अंदर से माइनस कर दिया. दिस कम्स टू 48,000. दिस इज सुपर प्रॉफिट. नाउ द लास्ट स्टेप, गुडविल. गुडविल इज इक्वल टू 48,000 सुपर प्रॉफिट इनटू नंबर ऑफ इयर्स. नंबर ऑफ इयर्स कितना है क्वेश्चन में, इज गिवन एज 3 इयर्स, राइट? सो इनटू 3, सो दिस कम्स टू 4, 4 3 12 प्लस 2 1 4, सो 1,44,000. दिस इज अवर गुडविल, ठीक है, राइट? अब क्वेश्चन नंबर 29 में हमने एडजस्टमेंट करी है, कहां पे जो हमारा एबनॉर्मल लॉस था वापस ऐड करा यहाँ पे और एबनॉर्मल प्रॉफिट को माइनस किया यहाँ पे. टोटल ये एवरेज निकाल लिया, नॉर्मल प्रॉफिट. अगेन आपको एसेट्स और लायबिलिटीज आर गिवन इन द क्वेश्चन, एडजस्ट करेंगे. 15,00,000 इज अवर कैपिटल. कैपिटल के ऊपर रेट लगाया, 1,50,000 जो आया आपका क्या आया, नॉर्मल प्रॉफिट. सुपर प्रॉफिट इज इक्वल टू एवरेज प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. सो सुपर प्रॉफिट 48,000 हमारा यहाँ पे आ गया. So goodwill is equal to SP into 3 super profit into number of years purchase. So आपका answer आ गया 1,44,000. So children, with this we end today's class. Practice करना, mostly मैंने questions cover कर दिए हैं यहाँ पे. जो questions नहीं है और जो questions किए एक बार इनको, you have to repeat all the questions. And in the next class we will start the new topic from this chapter. So till then, take care, spread love and peace.